देखिए ये उषा कंपनी का मिक्सी है। इसमें यह कारण है कि ये कटोरी है जो इससे पानी गिरता है। मसाला पीसने के बाद इससे पानी गिरता है। सबसे पहले मिक्सी से जो पानी गिरे पहले इसका बुश या धुरा इसका चेंज करवा लें। बुश या धुरा इसका जो कि पानी नहीं गिरे। और दूसरा कारण यह है कि इससे पानी जो गिरता है इसके थ्रू देखिए, और ये भी है मिक्सी आया है। देखिए इसको पानी इसी के अंदर रहता है, लेकिन ये देखिए दम है ना, इसी कारण इसमें मिक्सी में करंट। तो एक चीज़ आप देखें, मिक्सी का ये पानी नीचे गिरने का जो रास्ता था वो बंद था। इस कारण से भी मिक्सी में पानी जा रहा था इसके द्वारा भी। और दूसरा भी है कि अगर मिक्सी में पानी गिरता है तो इसके अंदर चल जाता है, और इसके अंदर आने के बाद बड़ी और प्लास्टिक जो भी है इसमें नमी आ जाता है। नमी कारण इसमें नमी आ जाता है, इसी कारण से बड़ी करंट लेता है इसमें, बड़ी करंट। तो यह आपको हम दिखा देते हैं। ये मिक्सी बड़ी करंट है। देखिए आपको दिख रहा होगा कि ये बड़ी करंट आ रहा है, दिख रहा है ना। देखिए बड़ी करंट आ रहा है। और जब भी ऐसा हो बड़ी करंट ले रहा हो तो सबसे पहले देखिए इसमें पानी गिरता हो। और सबसे तो इससे पहले बड़ी करंट और पानी अगर नमी इसमें आ जाए तो सबसे पहले इसको सुखा दें और में धर के, और यह कारण ख़त्म हो जाएगा। तो आप सबसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब एवं बेल आइकन दबा दें, जिसमें आप सभी को कोई अगर गलती हो तो हम ज़्यादा से ज़्यादा परेशानियां ख़त्म करने का कोशिश करेंगे।